पुनः अपने तीसरे वर्ष में मां तारा दुर्गा पूजा समिति की ओर से आप सभी भक्तों का अभिनंदन है, स्वागत है। और चलंत दृश्य के माध्यम से आपके बीच अंधकासुर का वध किस प्रकार से किया जाता है, आगे हम और आप सभी भक्त मिलकर इस दृश्य का अवलोकन करते हैं, आनंद उठाते हैं। अंधकासुर वध किस प्रकार से किया जाता है, हम और आप सभी भक्त मिलकर इस दृश्य का अवलोकन करते हैं।